जब आप कोई गलत कार्य कर रहे होंगे तो अंदर से एक आवाज आती है, गलत है मत करो, वो भगवान बोल रहे हैं। जब आप कोई सही कार्य करेंगे तो हृदय शीतल होता और मन में प्रसन्नता का स्फुरना, तो समझो ये भगवद आदेश है और वो शास्त्र सम्मत बात होनी चाहिए। कभी कभी विषय सेवन के उत्साह में ऐसा लगता है हृदय आनंदित हो रहा है। हम लोग सोचते हैं कि भगवान ही ने तो प्रेरणा की, ये मन ही है प्रेरणा करने वाला। भगवान की प्रेरणा को अभी सुनने का तुम्हारा अभ्यास नहीं, आप गौर से देखिए। जब आप कोई गलत कार्य करने चले तो बड़ी धीमी आवाज में आता है, गलत है नहीं, और आप सहम जाएंगे। एक सेकंड के लिए आप सहम जाएंगे, पर मन का वेग प्रबल, इसलिए कि जो होगा सो देखा जाएगा। आप उसे नकार देते हैं। बस भक्त मन की नहीं सुनता,